ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकेवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। एक्सकेवेटर एक निर्माण मशीन है। यह मिट्टी और पत्थर खोदने के काम आती है। एक्सकेवेटर निर्माण स्थलों पर इस्तेमाल होती है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। बुलडोजर एक भारी निर्माण मशीन है। यह मिट्टी और मलबा हटाने का काम करती है। बुलडोजर सड़क निर्माण में उपयोग होती है। क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। क्रेन एक निर्माण मशीन है। यह भारी सामान ऊपर उठाने का काम करती है। क्रेन ऊंची इमारत बनाने में उपयोग होती है। ये देखो बच्चों, लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। लोडर एक निर्माण मशीन है। यह मिट्टी और रेत उठाने का काम करती है। लोडर निर्माण स्थलों पर पाई जाती है। बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। बैकहो लोडर एक निर्माण मशीन है। यह खुदाई और लोडिंग दोनों काम करती है। बैकहो लोडर बहुत उपयोगी मशीन है। डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। डंप ट्रक एक निर्माण वाहन है। यह रेत और पत्थर ढोने का काम करता है। डंप ट्रक निर्माण स्थलों पर चलता है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। रोड रोलर एक निर्माण मशीन है। यह सड़क को समतल और मजबूत बनाती है। रोड रोलर सड़क निर्माण में उपयोग होती है। कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। कंक्रीट मिक्सर एक निर्माण मशीन है। यह सीमेंट और रेत मिलाने का काम करती है। कंक्रीट मिक्सर भवन निर्माण में उपयोग होती है। ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ग्रेडर एक निर्माण मशीन है। यह जमीन को समतल करने का काम करती है। ग्रेडर सड़क निर्माण में उपयोग होती है। फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। फोर्कलिफ्ट एक निर्माण मशीन है। यह भारी सामान उठाने का काम करती है। फोर्कलिफ्ट गोदाम और निर्माण स्थल पर उपयोग होती है। पेवर मशीन। पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। पेवर मशीन एक निर्माण मशीन है। यह सड़क पर डामर बिछाने का काम करती है। पेवर मशीन हाईवे निर्माण में उपयोग होती है। टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। टावर क्रेन एक बड़ी निर्माण मशीन है। यह ऊंची इमारतों में सामान उठाती है। टावर क्रेन शहरों दिखती है। स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। यह एक छोटी निर्माण मशीन है। यह तंग जगहों में काम करती है। स्किड स्टीयर लोडर बहुत उपयोगी होती है। आसफॉल्ट प्लांट। असफाल्ट प्लांट को हिंदी में असफाल्ट प्लांट कहते हैं। असफाल्ट प्लांट एक निर्माण मशीन है। यह सड़क बनाने के लिए डामर तैयार करता है। बैचिंग प्लांट। बैचिंग प्लांट को हिंदी में बैचिंग प्लांट कहते हैं। बैचिंग प्लांट एक निर्माण मशीन है। यह कंक्रीट बनाने का काम करता है। बैचिंग प्लांट बड़े निर्माण कार्यों में उपयोग होता है। ट्रेंच कटर। ट्रेंच कटर को हिंदी में ट्रेंच कटर कहते हैं। ट्रेंच कटर एक निर्माण मशीन है। यह जमीन में गहरी खाई बनाती है। ट्रेंच कटर पाइपलाइन कार्य में उपयोग होती है। पाइलिंग मशीन। पाइलिंग मशीन को हिंदी में पाइलिंग मशीन कहते हैं। पाइलिंग मशीन एक निर्माण मशीन है। यह जमीन में गहरे खंभे डालने का काम करती है। कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। कंक्रीट पंप एक निर्माण मशीन है। यह कंक्रीट को ऊंचाई तक पहुंचाती है। कंक्रीट पंप भवन निर्माण में उपयोग होती है। व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। व्हील लोडर एक निर्माण मशीन है। यह भारी सामग्री उठाने का काम करती है। जैकहैमर। जैकहैमर को हिंदी में जैकहैमर कहते हैं। जैकहैमर एक निर्माण मशीन है। यह कड़ी जमीन और पत्थर तोड़ने का काम करती है। जैकहैमर सड़क मरम्मत में उपयोग